ওকে স্টুডেন্ট, দিস ইজ অ্যাকচুয়ালি এই ড্রয়িংটা অ্যাকচুয়ালি দিস ড্রয়িং ইউ ইউজ ফর দ্য সিমেন্টস মেশিন, ওকে দ্যাট ইজ দ্য সিম্পলি সাইকেল প্রোগ্রাম, ওকে ইউজ ফর দ্য অনলি সিম্পলি সাইকেল প্রোগ্রাম। নাও দ্যাট ইজ দ্য সিমেন্টস ওকে সফটওয়্যার ইউজ, ওকে ফার্স্ট ইউ গো দ্য প্রোগ্রাম ম্যানেজার, ফার্স্ট ক্লিক দ্য প্রোগ্রাম ম্যানেজার অ্যান্ড ক্লিক দ্য ওয়ার্ক পিস, ওকে ফার্স্ট ইউ ক্লিক দ্য এনি ড্রয়িং নেম অর ইউর নেম, ওকে এনি ওয়ান প্রোগ্রাম নেম অ্যান্ড ইউ স্টার্ট দ্য ফার্স্ট নিউ দেন ডেট, টুডে ডেট আর 24 সিপ আন্ডারস্কোর 03 সিপ আন্ডারস্কোর 2020, ওকে দেন ওকে দ্য ফার্স্ট ইউ গো টু দ্য হেডার ফাইল, তুমলোক হেডার ফাইল সে স্টার্ট করো, তো হেডার ফাইল কেসে হতো লিখনা পড়েগা তুমলোক হেডার ফাইল G95, G90, G71, G41, G40 দেন G18 এন্টার দ্য মিনিং G95 মিন্স রেভুলেশন পার মিনিট, G90 অ্যাবসোলিউট ডাইমেনশন, G71 ম্যাট্রিক ইনপুট, G40 টুল নোজ রেডিয়াস কম্পেনসেশন ক্যান্সেল, G18 এক্সিট প্লেন। নাও নেক্সট লাইন G54 দ্যাট ইজ দ্য অফসেট পেজ, নেক্সট লাইন G75X0 দ্যাট ইজ দ্য হোম পজিশন অফ এক্স অ্যাক্সিস, G75Z0 হোম পজিশন অফ জেড অ্যাক্সিস। নাও গো টু দ্য নেক্সট অপশন দ্য ভেরিয়াস দ্য ব্ল্যাঙ্ক, ফার্স্ট স দ্য ড্রয়িং ইউ হুইচ ড্রয়িং ইউ আর অ্যাপ্লাই দিস ড্রয়িং, ওকে দ্যাট ইজ ইউর ড্রয়িং, অ্যাকচুয়ালি দিস ড্রয়িং আর র মেটেরিয়াল ইকুয়াল টু 40 দ্য ফিনিশিং ড্রয়িং অ্যাকচুয়ালি অ্যান্ড গিভেন দ্য র মেটেরিয়াল ডায়ামিটার 45, লেন্থ 80, ফেসিং আর 1 mm, ফিনিশিং আর 0.2 আর ডেপথ অফ কাট 0.5, ওকে ইউ অ্যাপ্লাই দিস ড্রয়িং ওয়ান বাই ওয়ান, ফার্স্ট দ্যাট ইজ দ্য র মেটেরিয়াল এক্স এ মিন্স ম্যাক্সিমাম ডায়ামিটার অফ র মেটেরিয়াল দ্যাট ইজ 45, ফেসিং আর 1 mm, লেন্থ আর মাইনাস 80 দ্যাট ইজ র মেটেরিয়াল অ্যান্ড সেফটি ওয়ার্কিং প্রসিডিওর আর অ্যাকচুয়ালি টোটাল ওয়ার্কিং আর 55 আর 5 mm এক্সট্রা দ্যাট ইজ দ্য 60 মাইনাস 60 দ্যাট ইজ দ্য ক্লাম্পিং অর সেফটি ডিস্টেন্স কে লিয়ে ইউজ করনা পড়েগা, ওকে এক্সেপ্ট দেন রোটেট দি টুল, ফার্স্ট অপশন টুল কো রোটেট করনা পড়েগা, কেসে রোটেট করোগে G96 M03 S500 লিমিট ইকুয়ালস টু 1000 ইয়েস অর নট দেন এন্টার দেন ইউ গো দ্য এডিট টুল, ফার্স্ট G96 M03 স্পিন্ডেল রোটেট ক্লক ওয়াইজ, স্পিন্ডেল স্টার্টিং স্পিড আর 500, ম্যাক্সিমাম স্পিড ইকুয়াল টু 1000, ওকে কমপ্লিট দিস পোর্শন অ্যান্ড এডিট দেন কালেক্ট দ্য সিলেক্ট টুল রাফ টুল আউটসাইড দেন ওকে এন্টার M06D1 এন্টার M08 এন্টার, ওকে M06D1 মিন্স দ্য টুল চেঞ্জিং অপশন, M08 আর কুল এন্ড অন ইয়েস অর নট, ওকে নাও গো টু দ্য ফার্স্ট অপশন দ্য সাইকেল প্রোগ্রাম দ্যাট ইজ দ্য সিম্পলি সাইকেল, ফার্স্ট ইউ গো টু দ্য টার্নিং অপশন, ক্লিক দ্য টার্নিং অপশন ইয়েস অর নট, ক্লিক দ্য টার্নিং অপশন, ফার্স্ট স্টক রিমুভাল, ফার্স্ট স্টক রিমুভাল ইউ আর ক্লিক ইয়েস অর নট, ফার্স্ট SC মিন্স সেফটি ডিস্টেন্স, সেফটি আর 5 mm অ্যান্ড ফিট 0.2, অ্যাকচুয়ালি ফিট 0.2 মিন্স ইউ আর অ্যাপ্লাই হুইচ মেটেরিয়াল আর ফিট আর ডিফারেন্ট অ্যাকচুয়ালি অ্যাপ্রক্সিমেট আর ফিট আর 0.2 আদার মেটেরিয়াল আপকা পাস কোই কাস্ট আয়রন হ্যাঁ স্টেনলেস স্টিল হ্যাঁ উসকে লিয়ে তোমারা মেটেরিয়াল আলাগ আলাগ হোনা চাহিয়ে, তো মেটেরিয়াল আলাগ আলাগ হোগা তো ফিট ভি আলাগ আলাগ দেনা পড়েগা, স্পিড ভি আলাগ আলাগ দেনা পড়েগা, আভি তুম জো কর রা ও উসকে লিয়ে আপ এক অ্যাপ্রক্সিমেট মাল দে রে ও ফিট 0.2 লে রে, ওকে
उसके बाद मशीनिंग का जो पोजीशन होता है वो राव होता है, और अभी जो कर रहे हैं फेसिंग कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? फेसिंग कर रहे हैं। फेसिंग करने के लिए तुम्हारा क्या करना पड़ेगा? मैक्सिमम डायमीटर ऑफ रॉ मेटेरियल। रॉ मेटेरियल का मैक्सिमम डायमीटर कितना था? कितना था? 45 था जो रॉ मेटेरियल है। उसके बाद जेड जीरो, तुम जो फेसिंग कितना मेटेरियल रख रहे, 1 mm रखा था। एक्सन का मीनिंग होता है तुम्हारा कितना नीचे आ रहा टूल, जब ऊपर से कितना नीचे टूल आ रहा है। हम माइनस वन करेगा, क्यों? आपका जीरो पोजीशन में रहेगा, उसका थोड़ा नीचे आएगा तो उसको पूरा मेटेरियल रिमूव हो जाएगा, यस और नॉट? तो रिमूव करने के लिए उसके बाद जेड वन मीन्स दैट इज कॉल टू द फिनिशिंग ऑल मेटेरियल रिमूव, यस और नॉट? तुम क्या कर रहे हो, 1 mm मेटेरियल रखा था, बाद में 1 mm मेटेरियल को रिमूव कर दे रहे, तो उसका वैल्यू कितना होगा? जेड का वैल्यू जीरो होगा, तो 0.0 रख दिया। उसके बाद डी मीन्स डेप्थ ऑफ कट 0.5, एंड यू एक्स एंड यू जेड आर फिनिशिंग मेटेरियल ऑफ एक्स एक्सिस 0.2, फिनिशिंग मेटेरियल ऑफ जेड एक्सिस 0.2। ऑल आर अंडरस्टैंड? देन कंप्लीट, यस और नॉट? ओके, एक्सेप्ट, देन एंटर द टूल, गो टू द फर्स्ट, स्टॉप द स्पिंडल M05, एंटर M09 आर कूलेंट ऑफ, एंड गो टू द होम पोजिशन G75, X0, एंटर G75, Z0, एंटर। दिस पोर्शन टोटल आर कॉम्प्लीट द फेसिंग रैप प्रोग्राम। द फेसिंग फिनिशिंग प्रोग्राम स्टार्ट द रोटेट द टूल सिमिलर प्रोसीड्योर G96, M03, S500, स्पीड आर इंक्रीज, लिमिट इक्वल्स टू 1500, एंटर, एडिट, सिलेक्ट टूल, फिनिश टूल आउटसाइड, ओके, एंटर, M06, D1, एंटर, M08, कूलेंट ऑन, ओके। देन द राफ साइकिल आर कॉपी, देन पेस्ट, ओके, देन ओपन द साइकिल, ओपन द साइकिल, अच्छा, सेफ्टी डिस्टेंस 5, फीट आर चेंज 0.1, फीट आर डिक्रीज, यस और नॉट? देन मशीनिंग पोजिशन आर ओनली फॉर फिनिशिंग, अनदर ऑप्शन आर नॉट चेंज। तो व्हिच ऑप्शन आर चेंज? ओनली फीड आर 0.1 और मशीनिंग आर फिनिशिंग, अनदर ऑप्शन आर नॉट चेंज। ऑल आर अंडरस्टैंड? ओके, देन एक्सेप्ट, एंटर, देन सेम द स्पिंडल स्टॉप M05, एंटर M09, एंटर G75, X0, एंटर G75, Z0, एंटर। दिस एक्चुअली दिस पोजिशन फेसिंग राफ एंड फेसिंग फिनिशिंग आर कंप्लीट, यस और नॉट? ओके, नाउ गो टू द स्टार्ट टू द एक सिंपली स्टेप टर्निंग। ओके, तो सिंपली स्टेप टर्निंग मीन्स एक्चुअली ड्रॉइंग आर एक्चुअली दिस ड्रॉइंग द सिंपली टर्निंग मीन्स मैक्सिमम डा, तो फर्स्ट डायमीटर आर 40, नो एक्चुअली रॉ मेटेरियल डायमीटर 45, रॉ मेटेरियल 45, देन दिस इज द ड्रॉइंग आर फिनिशिंग ड्रॉइंग, तो अनदर ऑप्शन दिस इज द डायमीटर 40, आर लेंथ आर 20 और 15, टोटल आर 55, यस और नॉट? तो तुमको क्या करना पड़ेगा, तुम्हारा जो 45 डायमीटर था उसको रिमूव करना है 40 से, और लेंथ कितना जाना पड़ेगा? माइनस 55 तक, यस और नॉट? ओके, गो। तो इसलिए तुमको पहले क्या करना पड़ेगा, टूल को रोटेट करना पड़ेगा। तो पहले टूल को रोटेट कर लीजिए, G96, M03, S500, लिमिट इक्वल्स टू 1000, एंटर, एडिट, सिलेक्ट टूल, रैप टूल आउटसाइड, ओके, एंटर, M06, D1, एंटर, M08, एंटर। तुम बोलोगे सर रैप टूल बार बार इधर से लेगा, एक्चुअली मशीन में आपका पास रैप टूल लगा रहेगा, वो कैसे है वो देख के आपका रैप टूल लेना पड़ेगा कहां पर है, ओके? उसके बाद टर्निंग स्टार्ट करोगे, तो फर्स्ट टर्निंग, तो टर्निंग में क्लिक करना है, तो स्टॉक रिमूवल में क्लिक करना है। ये कौन सा टर्निंग था? दैट इज द एक सिंपली टर्निंग था। तो पहले सेफ्टी स्टेप 5, फीट को करो 0.2, मशीनिंग पोजिशन करो राफ, यस और नॉट? राफ। तो फास्ट जाए कितना था? अभी तो फेसिंग नहीं करेगा, अभी तुमको टर्निंग करना है, टर्निंग करने के लिए तुमको इधर लॉन्गिट्यूडल देना पड़ेगा, और मैक्सिमम डायमीटर क्या 45 है। जेड कहां से स्टार्ट हो रहा है? स्टार्टिंग पॉइंट 0.0,
उसके बाद एक्स का डायमीटर 40 हो रहा है, लेंथ कितना जा रहा है माइनस 55 योर ड्रॉइंग, तो एक्चुअली योर ड्रॉइंग आर दिस ड्रॉइंग ना, एक्चुअली दिस ड्रॉइंग यू आर अप्लाई, देखो लेंथ जा रहा है कितना 15 20 20 टोटल 45 जा रहा है और डायमीटर कितना के 40 का, ओके देन दे वैल्यू है देखो 45 जेड स्टार्टिंग पॉइंट 00 40 डायमीटर लेंथ 55 दिस पोर्शन टोटल कंप्लीट यस और नॉट देन एक्सेप्ट एक्सेप्ट देन एंटर अगेन सेकेंड स्टेप मीन्स सेकेंड स्टेप फर्स्ट ड्रॉइंग कंप्लीट सेकेंड 40 to 35 लेंथ आर 20 और 15 टोटल 35 तो सेकेंड स्टेप यू गो टू द सेकेंड स्टेप टर्निंग सेम टर्निंग सिंपली टर्निंग सेफ्टी डिस्टेंस 5 feet 0.2 मशीनिंग पोजिशन रफ लॉन्गिट्यूडल डायमीटर 40 टू जाएगा जेड 0 0 0 एक्स 1 35 जेड 1 -35 और डेप्थ ऑफ कट 0.5 यूएक्स और यूजेड 0.2 0.2 यूएक्स मीन्स फिनिशिंग मेटेरियल ऑफ एक्स एक्सिस यूजेड मीन फिनिशिंग मेटेरियल ऑफ जेड एक्सिस और डी मीन्स डेप्थ ऑफ कट ऑल आर अंडरस्टैंड यस और नॉट ओके देन एक्सेप्ट ओके एंटर नेक्स्ट स्टेप आर अनदर आर लास्ट स्टेप मीन्स दिस स्टेप 35 to 30 और लेंथ आर 15 तो यू गो द प्रोग्राम यू गो ओके देन क्लिक द सेम स्टॉक रिमूवल दैट इज द सिंपली टर्निंग सेफ्टी स्टेप 5 feet 0.2 मशीनिंग पोजिशन रहा अच्छा डायमीटर 30 जेड 0 0 डायमीटर 30 एंड लेंथ आर माइनस 15 और 20 है एक्स जीरो हाँ 35 से 30 तो तुम देख लो ना ये जो ड्राइंग है ये तो तुमको 35 से 30 दे रहा है 35 से 30 डाय तक और लेंथ कितना जा रहा है 15 तक वही देखना है तुमको पहले प्रोग्राम को 15 तक जा रहा है ये जाने के बाद इसको एक बार एक्सेप्ट कर लीजिए एक्सेप्ट हो गया एंटर करिए देखो अभी तीन स्टेप खत्म हो माने ये राफ का पूरा प्रोग्राम खत्म हो गया अभी लिखना पड़ेगा G75 पहले तुमको स्पिंडल स्पीड और कूलेंट को ऑफ करना है तो M05 एंटर M09 एंटर G75 X0 एंटर G75 Z0 एंटर हो गया उसके बाद फिनिशिंग ऑफसेट स्टार्ट करना पड़ेगा तो फिनिशिंग स्टार्ट करने के लिए पहले रोटेट करना पड़ेगा टूल को G96 M03 S500 लिमिट इक्वल्स टू 1500 बिकॉज द स्पीड आर इनक्रीज दैट इज द फिनिशिंग ऑप्शन आर यूज ओके देन एडिट सिलेक्ट टूल द फिनिशिंग टूल आउटसाइड ओके एंटर M06 D1 एंटर M08 कूल एंड ऑन देन कॉपी एक्चुअली फिनिशिंग मीन्स एक्चुअली उल्टा साइड से एक्चुअली तुमको फिनिश करना मीन्स तुम्हारा लास्ट से फिनिश करना पड़ेगा पहले जो राफ करोगे ड्राइंग देखो जब राफ करोगे तुम्हारा काटना कहाँ है ऊपर से काट के जाना पड़ेगा बस फिनिशिंग के टाइम तुमको यहां से स्टार्ट करके यहां जाना पड़ेगा फिर से यहां जाना पड़ेगा मीन्स फिनिशिंग का स्टार्ट करना है नीचे से ऊपर तक जाना पड़ेगा इसलिए तुमको क्या करना पड़ेगा थोड़ा इजी प्रोसीड्योर है नीचे से कॉपी कर लो इसको नीचे से कॉपी करो और इसको पेस्ट करने रहिए हो गया एंटर मारो उसके बाद उसको ऊपर को कॉपी करो और उसको नीचे पेस्ट करो और उसको ऊपर को कॉपी और इसको नीचे पेस्ट करो हो गया पहले जो लास्ट से देखो ये पहले ऊपर से 45 40 35 था इसको देखो 35 40 45 किया तो पहले तुमको क्या करना पड़ेगा इसको पहले ओपन करना पड़ेगा ओपन करके सेफ्टी डिस्टेंस 5 दे दो फीट को थोड़ा कम करो कितना करोगे 0.1 करो क्यों आप फिनिशिंग के टाइम फीट को थोड़ा कम करना पड़ेगा और स्पीड को इंक्रीज करना पड़ेगा तो तुम्हारा फिनिशिंग अच्छा आएगा और मशीनिंग पोजिशन क्या आएगा फिनिश आएगा और अनदर ऑप्शन आर नो चेंज करिए ये जो सिंबल देख रहे ना ये फिनिशिंग का चिन्ह है और ये जो सिंबल देख रहा है ये राफ का सिंबल है जब फिनिशिंग करोगे ये सिंबल में क्लिक करना है हो गया
तो ये जो चला गया, ये कितना तक चला गया आपको याद होना चाहिए, माइनस 15 तक चला गया। एक्सेप्ट करिए, दूसरा को ओपन करिए, दूसरा को ओपन करके जेड जीरो कहां से जा रहा है उसको पहले बैठा दो, माइनस 15 बैठा दो। उसके बाद सेफ्टी तो अभी नहीं चाहिए, तो एक सेफ्टी लेना है, पहले सेफ्टी लेना बाद में तो नहीं है, इसको 0.0 करिए और इसको फीट को 0.1 करिए और कुछ चेंज करना नहीं है। खाली क्या क्या चेंज करा है, सेकेंड जब आएगा तुम्हारा सेफ्टी डिस्टेंस को 0 करिए और फीट को 0.1 करिए और इधर जेड जीरो कहां से स्टार्ट हो रहा है, माइनस 15 से स्टार्ट करिए। क्यों, तुम्हारा जो ड्रॉइंग है वो माइनस 15 से हो रहा, फर्स्ट स्टेप तो कंप्लीट है। जब सेकेंड स्टेप करोगे आप देखो ड्रॉइंग देखो, ये माइनस 15 चला गया, माइनस 15 से उसको स्टार्ट करना पड़ेगा। ओके, तो जब माइनस 15 से किया ये तुम्हारा कंप्लीट हो जाएगा, इसको एक्सेप्ट करिए। हाँ ओके, फिनिशिंग करिए और एक्सेप्ट मारिए, हो गया दूसरा सेम प्रोसीजर। तीसरा को ओपन करिए, थर्ड वाला ओपन करिए, सेफ्टी डिस्टेंस इधर भी नहीं चाहिए, इसको 0.0 करिए और इसको फीट कितना करेगा 0.1 करिए और मशीनिंग पोजीशन क्या चाहिए, फिनिश चाहिए। हो गया नहीं हो गया। उसके बाद इसको क्या करना है, इसको जो लेंथ था ये कितना तक चला गया, माइनस 35 तक। आप लोग देखा ना, माइनस 35 तक गया सेकेंड को, एक्सेप्ट करिए, आपको दिखाई दे रहा है, ये देखो सेकेंड वाला ड्राइंग माइनस 35 तक चला गया, वो 35 से इसको स्टार्ट करना पड़ेगा। हो गया, एंटर करिए, उसको पहले क्या करना पड़ेगा, M05 एंटर, M09 एंटर, G75X0 होम पोजीशन ऑफ एक्स एक्सिस, G75Z0 एंटर और M30 प्रोग्रामिंग, दिस प्रोग्राम टोटल कंप्लीट, देन सिमुलेशन। ओके, राफ कंप्लीट, देन फिनिशिंग स्टार्ट। अच्छा, ये ड्राइंग देखने के बाद तुमको याद होना चाहिए हम ए पॉइंट टू ए पॉइंट का डिस्टेंस कितना है, ये तुम्हारा पूरा देखना पड़ेगा, कहां से कहां काम कर रहा है, ये तुम जूम करके इसको देख लीजिए, आपका प्रोग्राम सही है और गलत है, समझ गया ना। और इसको व्यू भी देख सकते हैं, ये साइड व्यू है, ये 3D व्यू है और ये हाफ कट व्यू भी देख सकते हैं, आप जो व्यू मन चाहिए वो देख सकते हैं। पहले साइड व्यू ये है, ये 3D व्यू है, ये हाफ कट व्यू है, ये हाफ कट व्यू और ये फेस व्यू है, समझ गया। ओके, हमको लग रहा है सबको समझ में आ गया, दूसरा प्रोग्राम करेगा अभी।